जय राधा माधव कुंज बिहारी, जय राधा माधव कुंज बिहारी, गोपी जन वल्लभ गिरिवर धारी, गोपी जन वल्लभ गिरिवर धारी, यशोदा नंदन व्रज जन रंजन, यशोदा नंदन व्रज जन रंजन, यामुना तेरवन चारी, यामुना तीरवन चारी, जय राधा माधव कुंज बिहारी, राधा माधव कुंज बिहारी, गोपी जन वल्लभ गिरिवर धारी, जन वल्लभ गिरिवर धारी, यशोदा नंदन व्रज जन रंजन, यशोदा नंदन व्रज जन रंजन, यामुना तीरवन चारी, यामुना तीरवन चारी, जय राधा माधव कुंज बिहारी, राधा माधव कुंज बिहारी, गोपी जन वल्लभ गिरिवर धारी, गोपी जन वल्लभ गिरिवर धारी, यशोदा नंदन व्रज जन रंजन, यशोदानंदन व्रज जन रंजन, यामुना तीरवन चारी, यामुना तीरवन चारी, यामुना तीरवन चारी, जय राधा माधव कुंज बिहारी, माधव कुंज बिहारी, हरे कृष्ण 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 हरे हरे,
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jai Vishnupad Paramahamsa Pariraja Gacharya Stotara Sata Sri Srimad A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupad Ki Jai. Jai Om Vishnupad Paramahamsa Pariraja Gacharya Stotara Sata Sri Srimad Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Maharaj Prabhupad Ki Jai. Namacharya Srila Haridas Thakur ki jai. Ananta Koti Vaishnava Vrinda ki jai. Prem se kaho Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Srivasadi. Gaura Bhakta Vrinda ki jai. Sri Sri Radha Krishna. Gopa Gopi Go Shama Kunda Radha Kunda Giri Govardhan Ki Jai Vrindavan Dham Ki Jai Navadvip Dham Ki Jai Ganga Mai Ki Jai Yamuna Mai Ki Jai Bhakti Devi Ki Jai Tulasi Devi Ki Jai Samaveta Bhakta Vrinda Ki Jai Gaur Premanande Hari Hari Bol Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prishthaya Bhutale Shrimate Bhaktivedanta Swaminiti Namine Namaste Saraswate Deve Gauravani Pracharne Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarne Hrishikesh? Can we adjust this so the cloth goes up because the flies are coming without disturbing this. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Agyanatimirandhasya Gyananjanashalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Nama Shreshtam Manamapi Shachiputra Matra Sarupam Rupam Tasya Grajamurupurim Maturim Goshtavatim Radha Kundam Girivaramaho Radhika Madhavasham
prapto yasya pratita kripaya shri gurum tannatosmi Vande ham Shri Guru Shri Atav Pada Kamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatan Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadhutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakhandvitamscha Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna. ये मंदिर का नाम सूर्योदय मंदिर है ना? तो पहले भी मंदिर था और इसको उनको दान देते ना? हाँ, और कैसे नाम है सूर्योदय मंदिर? कृष्णोदय ऐसे नाम है. मायापुर चंद्रोदय मंदिर. हाँ हाँ. वंदे श्री कृष्ण चैतन्य नित्यानंदौ सहोदितौ गौरौ दयै पुष्पवंतौ चित्रौ छंदौ च मौनुदौ. ये संस्कृत श्लोक जो दूसरा है चैतन्य चरितामृत में. पहला श्लोक है वंदे गुरुन ईश भक्तांस ईशाम ईशावतारकम तत्प्रकाशांस सच्चक्ति कृष्ण चैतन्य संज्ञकम. ये पहला श्लोक अर्थ वर्णन करना तो कहीं करोड़ सालों लगेगा. गौर तत्व क्या है और दूसरा श्लोक का अनुवाद श्रील प्रभुपाद ऐसे देते हैं कि मैं चैतन्य महाप्रभु और नित्यानंद प्रभु के चरण कमलों में वंदना करता हूँ. वे सूर्य और चंद्र सदृश है और दोनों एक साथ पूर्व का दिगंत पर उदित हो गया है. तो सूर्य और चंद्र एक साथ उदित नहीं होते. चैतन्य महाप्रभु और नित्यानंद प्रभु जो सूर्य और चंद्र जैसे है एक साथ उदित होते. तो मायापुर में वो मंदिर का नाम है मायापुर चंद्रोदय मंदिर. चंद्रोदय मंदिर नहीं है, मायापुर चंद्रोदय मंदिर. साधारण चंद्र हम देखते हैं रात को. मायापुर चंद्र चैतन्य महाप्रभु का नाम है. मायापुर चंद्र उदित थे मायापुर में, अर्थात मायापुर में उनका प्राकट्य था, आविर्भाव था. तो सूर्योदय प्रतिदिन लोग सूर्योदय देखते हैं, आजकल नहीं देखते. दो कारण है. एक कारण है क्योंकि बड़े बड़े बिल्डिंग बनाए हैं और इसलिए सूर्योदय नहीं देखते. दूसरा कारण है कि लोग तो 7-8 बजे तक सोते रहते हैं और 12-1 बजे तक टीवी देखते रहते हैं. ये राक्षसी जीवन है. राक्षस, आप सब राक्षस शब्द सुनते हैं ना? रावण जैसे राक्षस. और आप संस्कृत वाल्मीकि रामायण में देखेंगे राक्षस ये शब्द का वो दूसरा शब्द है राक्षस के लिए निशाचर.
निशाचर, मतलब जो निशा में रात में चढ़ते रहते, जगे रहते। तो मानव सभ्यता में दिन का समय में काम करना, सुबह शाम को कीर्तन भजन पाठ पूजा इत्यादि करना और रात को शयन करना और सूर्योदय के पहले ब्रह्म मुहूर्त में उठना। और राक्षसी जीवन में रात में जगे रहना, राक्षस जैसे, निशाचर जैसे। तो वास्तव में हर एक सनातनी, सनातन धर्म, वैदिक धर्म के अवलंबी का सूर्य को नमस्कार करना है सूर्योदय का समय। उसी समय गायत्री जप करना है। नहीं, गायत्री क्या है? सूर्य देव का नमस्कार करना। हम जो वैष्णव संप्रदाय में, हम सूर्य नारायण का नमस्कार करते हैं गायत्री जप करने से। और हम सूर्य देव को नमस्कार करते इसी प्रकार प्रार्थना करने से, यक्षुरेश सविता सकल ग्रहानं राजा समस्त सुर मूर्तिरशेष तेजः यस्याज्ञया भ्रमति संभृत काल चक्रो गोविंदमादि पुरुषं तमहं भजामि। हम इस प्रकार सूर्य देव को प्रणाम करते हैं कि सूर्य देव जगत के चक्षु जैसे है। भगवान कृष्ण का एक नाम है जगत चक्षु, अर्थात सूर्य देव का प्रदान प्रकाश। सूर्य का प्रकाश के बिना हम कुछ भी नहीं देख सकते। आजकल ये सब इलेक्ट्रिक लाइट है, लेकिन इलेक्ट्रिक लाइट से हम सूर्य का प्रकाश जैसे इतना अच्छी तरह कुछ भी नहीं देख सकते। और श्री सूर्यदेव समस्त ग्रहों, ग्रह नक्षत्र लोक तारा सबके राजा है। जगत में बहुत सारे लोक नक्षत्र ग्रह इत्यादि है और मुख्य है सूर्यदेव, क्योंकि सूर्यदेव का प्रदान, सूर्यदेव का प्रकाश के बिना कोई भी कुछ भी नहीं रह सकते जगत में। यह चक्षुरेषु सविता सकल ग्रहानं राजा समस्त सुर मूर्तिरशेष तेजः। ये सब सुर अर्थात देवों की मूर्ति है और इनसे अशेष तेज। तो साइंटिस्ट बोलते हैं कि एक सेकंड में सूर्यदेव से इतना ज्यादा शक्ति आते हैं कि मानव समाज करोड़ करोड़ सालों में इतना सा शक्ति प्रयोग नहीं कर सकता। अशेष तेज। तो हम बोलते हैं कि भगवान अचिंत्य है, नहीं, भगवान की अचिंत्य शक्ति है। और नास्तिक लोग भगवान में विश्वास नहीं करते, लगते वराचा रोड में कोई नास्तिक नहीं है, नहीं है, पूरा सूरत नागरी में नहीं है, सब भगवान को विश्वास करते, भगवान या अल्लाह
सब भगवान को मानते हैं, भगवान अल्लाह तो एक ही है। तो नास्तिक लोग नहीं मानते कि भगवान की अचिंत्य शक्ति है। अचिंत्य का मतलब जो हमारी कल्पना के अतीत। जो नास्तिक है बोलते कि अगर कुछ हो जो हम माप नहीं कर सकते तो उसमें हम विश्वास नहीं करते। लेकिन देखिए कि उस सूर्य देव से कितने सालों से और इतना सब प्रकाश आता है और ताप भी आता है, तो फिर भी सूर्य देव का तेज तो कभी भी कमी नहीं होते। हर एक क्षण में असंख्य प्रकाश और ताप और शक्ति प्रदान करते पूरा विश्व को। तो फिर भी सूर्यदेव की शक्ति की कमी नहीं होती, यही अचिंत्य है नहीं। तो सूर्यदेव की अचिंत्य शक्ति है तो क्या मैं क्या प्रचार करता हूँ, तो सबका क्या कृष्ण भक्ति छोड़ना और सूर्य की भक्ति का ऐसे ही प्रचार करता हूँ। सूर्य देव की महिमा कहता हूँ, ये शास्त्र की वाणी है नहीं, या चक्षुरेष वो श्लोक जो बोला था, और श्लोक में ये ब्रह्म संहिता में ये श्लोक, इसमें और भी उपदेश है कि वो सूर्य देव जो इतने ज़्यादा शक्तिमान है कि हमारी बुद्धि से अतीत है, तो कितने शक्तिमान है, इनकी अचिंत्य शक्ति है। तो वो सूर्य देव कैसे चलते रहते जगत में गोविंद की आज्ञा के अनुसार, तो कौन बड़ा है, सूर्य देव या गोविंद? गोविंद। गोविंद कौन है? आदि पुरुष। सूर्य देव की सृष्टि के पहले भगवान गोविंद थे, और सृष्टि का प्रलय का समय, पूरा प्रलय का समय सूर्य देव का अंत होगा, फिर भी गोविंद रहेंगे। तो वो गोविंद जो आदि पुरुष है, और वो गोविंद जिनसे असंख्य ब्रह्मांडों के पैदा होते हैं इनके निश्वास के साथ, भगवान का श्वास देने के साथ असंख्य ब्रह्मांडों की सृष्टि होती है, और हर एक ब्रह्मांड में एक सूर्य है, एक चंद्र है, बहुत बहुत नक्षत्र है। वो गोविंद कितना महान है, सूर्य देव की शक्ति और प्रताप हम जितने भी हम साइंटिफिक रिसर्च करेंगे हम समझ नहीं पाएंगे, मानवी बुद्धि के अतीत है। फिर भी वो सूर्य गोविंद की सृष्टि है, तो फिर भी हम सूर्य देव को नमस्कार करते हैं, क्योंकि ये जगत में सूर्य देव महान है, और सूर्य देव से हम प्रताप ताप और प्रकाश मिलते जिसके बिना हम नहीं रह सकते। तो सूर्य देव को हम नमस्कार करते हैं, परंतु हम समझते कि सूर्यदेव भी गोविंदवादी पुरुषम के सेवक है, और जगत में सबसे बड़ा सूर्य है, सूर्य और चंद्र है चैतन्य महाप्रभु और नित्यानंद प्रभु। वंदे श्री कृष्ण चैतन्य नित्यानंद सहोदितो गौड़ो दे पुष्पवंतो
Chitro Shando Tamo Nudo. Chaitanya Charitamrit me ek upma hai. Chaitanya Mahaprabhu ne kaha, Krishna Surja Sama Maya Hoy Andaka Jaha Krishna Taha Nahi Maya Adhika. Ye Maya kya hai? Maya kya hai? Chaitanya Mahaprabhu ek udharan dete hai. Ki Param Satya Krishna to Surya jaise hai. To Surya Dai ke paschat. तो हम सब कुछ देख सकते हैं और अंधेरे में अंधकार में हम कुछ भी नहीं देख सकते. तो माया क्या है? माया क्या है? वो अंधकार में रहना जैसे, और कृष्णा सूर्य जैसे है. तो जब सूर्य का उदय होते तब हम सब कुछ देख सकते. भगवद गीता में भगवान कृष्ण ने कहा, तेषाम आदित्य श्लोक क्या है? तेषाम आदित्य नहीं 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 तेषाम आदित्य वज का पहला लाइन क्या है? आदित्य वज, वो आदित्य उसका ज्ञानेन तु तद अज्ञानं येषां नाशितम् आत्मनः तेषां आदित्यवत् ज्ञानं प्रकाशयति तत्परम्. भगवद गीता में भगवान कृष्ण एक ही उदाहरण देते हैं कि हम सब अंधकार में हैं, मतलब हम माया में हैं, और माया में हम कुछ भी नहीं देख सकते. तो जब सूर्योदय होते हैं हम सब कुछ स्पष्ट देख सकते. तो इस प्रकार हम माया का अंधकार में है और हम कुछ भी परम सत्य के बारे में हम कुछ भी समझ नहीं सकते. तो जब आध्यात्मिक ज्ञान का सूर्य का उदय होते तब हम सब कुछ स्पष्ट समझ सकते. तो भगवद गीता का ज्ञान और चैतन्य चरितामृत में वो ज्ञान जो है, श्रीमद् भागवत में ज्ञान जो है, सबका एक ही तात्पर्य है कि कृष्ण भगवान है और सब जीव उनके दास है. और श्रीमद् भागवत में भी एक उपमा है कि श्रीमद् भागवत का ज्ञान सूर्य का प्रकाश जैसे जैसे है. कृष्णे स्वधामोपगते धर्म ज्ञानादिपि सह खलो नष्ट दृशामेश पुराणार्को धुनोदित. तेषाम आदित्य वज, आदित्य तो सूर्य का दूसरा नाम है, और ये श्लोक में पुराणार्क, आर्क सूर्य का एक और नाम है, सूर्यदेव के कहीं नाम है. वैदिक संस्कृति में सब महान महान पुरुषों और देवियों भी के एक नाम नहीं, बहुत नाम है. तो आर्क सूर्यदेव का एक नाम है, और श्रीमद् भागवत में कहा गया कि कृष्णे स्वधाम भगते. श्रीमद् भागवत जो व्यासदेव सुखदेव को बताया, और सुखदेव परीक्षित को बताया, और सुखदेव जो परीक्षित को बताए श्रीमद् भागवत, तो वो सत्र में उपस्थित थे सुत गोस्वामी, और सुत गोस्वामी तो शौनकादि ऋषियों को, नैमिषारण्य को बताया. तो ये सब भागवत प्रवचन, भागवत पाठ भगवान श्री कृष्ण का अंतर्धान के थोड़े समय के पश्चात था. तो श्रीमद् भागवत में कहा गया है कि कृष्ण ही स्वधामोपगते. भगवान कृष्ण उनके
अपने धाम लौटे गए हैं और कृष्णा धर्म और ज्ञान की मूर्ति है, सब सद सद्गुण की मूर्ति है श्री कृष्णा, सब सद्गुण मूर्तिमान है श्री कृष्णा। तो धर्म ज्ञान तपस्या वैराग्य दया ये सब चले गया कृष्ण के साथ, तो हम कैसे मिलेंगे कलि युग में? श्रीमद् भागवत से। भगवान कृष्ण चले गया भगवान कृष्ण चले गए और इनके साथ वो सब सद्गुण चले गया, तो फिर भी सब सद्गुण भगवान कृष्ण यहाँ रख दिया ये भौतिक संसार में इस कलि युग में, इनके विकल्प रूप में अभिन्न रूप में वो रूप क्या है? श्रीमद् भागवत, जो कृष्ण से अभिन्न है, ग्रंथ के रूप में भगवान, और श्रीमद् भागवत से पुराण अर्घ अधुनोदित, अर्घ अधुनित, अधुन मतलब उदित हो गया है भगवान कृष्ण, तो हमारे दृष्टि से चले गया और साथ साथ श्रीमद् भागवत आ गया है। तो श्रीमद् भागवत तो भगवान कृष्ण जैसे सनातन है, परंतु कभी कभी कृष्ण दृश्यमान है ये भौतिक संसार में, कभी कभी आते हैं स्वयं और कभी कभी जाते हैं, और इस प्रकार श्रीमद् भागवत कभी कभी आते कभी कभी जाते। तो श्रीमद् भागवत का उदय हुआ भगवान श्री कृष्ण के यशोदा नंदन पार्थ सारथी द्वारकाधीश वो ही रूप का जाना के त्वरित देर के बाद श्रीमद् भागवत सूर्य का रूप जैसे उदित हो गया है और सभी वैष्णवों की इच्छा है कि वो भगवत तत्व ज्ञान और भगवत तत्व प्रकाश सबके हृदय में उदित होगा। जब हमारे हृदय में भगवत तत्व ज्ञान उदित होते तब हम माया का अंधकार से और भी भ्रमित नहीं रहेंगे। इसलिए श्रील प्रभुपाद वो श्रीमद् भागवत का अनुवाद किया है। कलि युग में सबसे महत्वपूर्ण शास्त्र है तो सभी युग में, परंतु विशेषकर कलि युग में सबसे महत्वपूर्ण है श्रीमद् भागवतम, क्योंकि कलि युग में क्या है प्रायनाल प्रायनाल पायस सभ्य, सब लोग का आयु बहुत कम होते, आजकल वैसे साधारण हो गया ना जवानों का हार्ट अटैक होता है ऐसे देहांत होते कैंसर हार्ट अटैक सुइसाइड एक्सीडेंट। कलि युग चलते रहते हैं और प्रायनाल पायस सभ्य कलावस्मिन् युगे जनाः मंद सु मंद मतयो मंद भाग्य ही उपद्रुता। कलि युग में सबकी बुद्धि कम होते हैं और विकृत भी होते और कलि युग में सबका मन बहुत विचलित रहते हैं और बहुत बहुत उपद्रव होते हैं। साधारण जीवन में जीवन बीतने के लिए कितना कष्ट होता है, सूरत में तो केवल सूरत में नहीं है सब जगह में सब लोग तो
सब लोग तो कम से कम 10 घंटा का काम करते नहीं, दिन में कम से कम 10 घंटा, 10, 12, 14 उससे ज्यादा भी है। बहुत कठिन अवस्था है। तो कलयुग में हमारे पास समय नहीं है बहुत बहुत शास्त्र पढ़ने के लिए, और लोग में लोग की रुचि भी नहीं है ज्यादा शास्त्र पढ़ने में, यथार्थ बुद्धि भी नहीं है वो सब शास्त्रों का अर्थ समझना। तो इसलिए भगवान कृष्ण सूर्य रूपी भागवत श्रीमद् भागवत में प्रकट हो गया है। तो सब वैष्णवों का कर्तव्य है उनका व्यस्त जीवन में कुछ समय निकालना प्रतिदिन श्रीमद् भागवत का पाठ करने के लिए। और यदि आपके पास समय नहीं है पाठ करने के लिए तो कम से कम आपको सुनना चाहिए श्रीमद् भागवत। तो कैसे सुनेंगे यदि आप बहुत व्यस्त रहते हैं? तो आजकल एक नया सुविधा है, एक टेक्नोलॉजी, पंखा चलते लाइट चालू है। तो ये सब आसुरिक लोग ये सब उत्पादन किया है राक्षसी जीवन बीतने के लिए, जिससे दिन रात वे इंद्रिय सुख भोग का प्रयास करेगा और दिन रात तो काम करेगा। तो पहले ऐसा नहीं था 14 घंटे दिन में काम करना, ये अभी इलेक्ट्रिक लाइट है वो 24 घंटे में काम करना संभव है। और ऐसे वो सूरत में ऐसे चलते नहीं, वो हैंड नहीं मिल क्या बोलते इलेक्ट्रिक मिल, पावर लूम बोलते हम सुनते ही नहीं। और कभी कभी हम सुबह सुबह वो फ्लाइंग पकड़ने के लिए हम जाते वो चलते ही नहीं, राक्षसी जीवन। वो दुख बड़ी दुख की बात है कि वो सूरत के लोग उनका स्वभाव तो राक्षसी जैसे नहीं है। पूरा दुनिया में सौराष्ट्र और सूरत में वो कृष्ण भक्ति भाव ज्यादा ही है। वो सही बात बोलता हूँ, मैं अमेरिका इंग्लैंड सब जगह जाता हूँ और भारत जैसे कोई दूसरा देश नहीं है, दूसरे देश नहीं है, क्योंकि यही पर वो भक्ति भाव कृष्ण भक्ति भावना होती है। और सब जगह में वो संस्कृति है, वैदिक संस्कृति सबसे ऊंची संस्कृति है। जो सुविधा है आध्यात्मिक जीवन के लिए वो पूरा भारत में, गुजरात में वो कृष्ण भक्ति भाव ज्यादा है, गुजरात वृंदावन विशेषकर गुजरात में परम पूज्य श्री वल्लभाचार्य उनका प्रदान है कृष्ण भक्ति यहाँ पर। और चैतन्य महाप्रभु कथित है कि चैतन्य महाप्रभु स्वयं यहाँ तक आए हैं, चैतन्य चरितामृत में लेख है कि 15 पृथक आया है, फिर लेकिन कथित है कि और नर्मदा तक आया है और वहाँ नर्मदा के किनारे में तो वापस गए पूरी। और भगवान नित्यानंद प्रभु द्वारका गए हैं, वो लेख है चैतन्य भागवत में। तो गुजराती लोग के खुद में ये कृष्ण भक्ति है और
विशेषकर सौराष्ट्रीय लोग, उनका स्वभाव वैसे सरल है और भक्तिमान है, लेकिन आज का क्या हाल हो गया? आपकी इच्छा नहीं है भक्ति चरण, लेकिन कलयुग का प्रभाव बहुत ज्यादा है। और सूरत में वो बेशरम तो विज्ञापन लगते, वेज एंड नॉन वेज। क्यों नॉन वेज? कौन खाते? तो सिर्फ मुसलमान नहीं, हिंदू भी खाते बहुत। हरे कृष्ण, बड़ी दुख की बात है। तो इसलिए चैतन्य महाप्रभु ने कहा, जारे देखो तारे कहो कृष्ण उपदेश। सबको कृष्ण भक्ति प्रचार करने चाहिए। और श्रील प्रभुपाद का एक आयोजन है जिससे लोग जो भक्ति करने चाहते हैं लेकिन आधुनिक जीवन का प्रभाव से फंस गए, ये सब उग्र कर्म में, जिससे सब लोग गृहस्थों भी दिन में 24 घंटे में कृष्ण भक्ति कर सकते हैं। इसलिए श्रील प्रभुपाद का एक विशेष प्रदान है गृहस्थ भक्तों के लिए, ग्रामीण समुदाय, गांव में रहना, सरलता में जीवन बीतना, भक्त संग में रहना, थंदेर शरण सेवी भक्त शनिवास, जनमे जनमे मोर ऐ अभिलाष। और ऐसे बहुत सरलता में जीवन यापन करना, तो श्रील प्रभुपाद की प्रेरणा से और आदेश से कुछ भक्त गुजरात में राजपिपला जिला में एक कृष्ण भक्ति पूर्ण ग्राम बना रहे हैं। उसका नाम है नंदग्राम, क्योंकि नंदग्राम में सब कृष्ण के भक्त है, नहीं गौरक्षा और कृष्ण सेवा, ब्रजवासियों ये दोनों जानते हैं, गौरक्षा और कृष्ण सेवा, और कृष्ण भगवान स्वयं गौरक्षक है, नहीं कृष्ण भगवान गौरक्षक है। तो इस्कॉन है गौरक्षा दल, इस्कॉन का एक उद्देश्य है, नहीं क्योंकि भगवान कृष्ण के बहुत प्रिय है गौ माता। नमो ब्रह्मण्य देवाय गौ ब्राह्मण हिताय च जगतिताय कृष्णाय गोविंदाय नमो नमः। गोविंद गोपाल नाम का अर्थ क्या है? वे गौ माता पूरा जगत में प्रचार होते हैं, सब कृष्ण के भक्त होने चाहिए और कृष्ण स्वयं गौ माता के भक्त है। तो इसलिए हम प्रयास करते हैं ऐसे ग्रामीण समुदाय बनाना जिससे भक्त लोग जो केवल रविवार को, रविवार रवि उदित हो गया नहीं, सूर्योदय, रवि, रवि का मतलब सूर्य, रविवार को आप सब यहाँ आते कीर्तन करते हैं। और वो नंदग्राम में ही सब भक्त 3 दिन में ही सत्संग करते हैं, कीर्तन भजन भगवत पाठ 3 दिन में, सुबह दोपहर और शाम को, और बीच में कुछ काम करते हैं, कृषि, गौरक्षा, हैंडलूम, पावलूम नहीं हैंडलूम,
तो मेरी विनती है आप सब कम से कम एक बार वहाँ जाए देखिए और सोचिए कि क्यों आप ऐसे उग्र कर्म में फंस गए हैं। उसका जरूरत नहीं है, आप कभी भी सूर्योदय नहीं देखते, तो प्रतिदिन देखना है। और सूर्योदय के पहले आपको मंगल आरती करना है, 8-10 माला जाप करना है, वो अवसर है। यदि आप यथार्थ वातावरण में रहेंगे तो आप सबों के खून में कृष्ण भक्ति है, लेकिन वो सब राक्षस निशाचर वो क्या करते हैं, मनुष्यों का खून खाते। तो आपका खून खाते हैं ये सब बड़े बड़े लोग जो भारत को नरक बनना चाहते हैं। तो भारत भूमि का गौरव है कृष्ण भक्ति। वो पूरा भारत में आप ज्यादा भक्तिमान है। तो चैतन्य महाप्रभु ने कहा, भारत भूमि ते होइलो मनुष्य जन्म जा जन्म सात करी करो पर उपका। तो आप सब स्वभाव से जन्मगत कृष्ण भक्त है, तो आप कृष्ण भक्ति पूरी गंभीरत्व से ग्रहण कीजिए और प्रचार कीजिए। चैतन्य महाप्रभु का आदेश है, अमर आज्ञा गुरु है थारो ए देश। तो पूरा दुनिया पूरा जगत का उद्धार करना चाहिए, तो पहले भारत भूमि का उद्धार करना चाहिए अंधकार से, माया का अंधकार से। भारत देश का गौरव है कृष्ण भक्ति, यही संस्कृति, ऊंची संस्कृति। ऊंची संस्कृति मतलब उसमें क्या है, सुबह सुबह उठना सूर्योदय के पहले, और राक्षसी संस्कृति में सूर्योदय के पश्चात उठना, और दिन और सूर्योदय के पश्चात उठने से क्या होते, तो समय नहीं है पूजा पाठ जाप कीर्तन करने के लिए, तो जल्दी ब्रश करके मिल जाना है, ऐसे है ना। तो ये सब छोड़ दो, ये सब का जरूरत नहीं है। कृषि को रक्षा वाणिज्य वाणिज्य चलते सूरत में वो चलते, लेकिन उसके पहले कृषि और गौ रक्षा होने चाहिए। और वाणिज्य का मतलब वो कुछ घी दूध वो सब है, और उसका विनिमय है, और कुछ एक एक व्यक्ति तो कप्र देते है, दूसरा कप्र दूसरा व्यक्ति अनाज देते है, और वैसे सुख शांति में जीवन देते। तो वैसे ही था सौराष्ट्र में। आजकल तो बॉम्बे का प्रभाव से तो पूरा सौराष्ट्र भी तो मांस खाने वाले क्षेत्र हो जाते है, शराब पीने क्षेत्र हो जाते है। तो चैतन्य महाप्रभु ने कहा, अमर आज्ञा गुरु है थारो ए देश। तो पहले अपने देश का उद्धार कीजिए, आपका देश में बड़ा धन है, खजाना है, वो क्या है, कृष्ण भक्ति। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा। ठीक है, एक दो अगर किसी का प्रश्न हो। ठीक है, अभी फोटो खींचना चलेगा। हरे कृष्णा, कोई ने प्रश्न के आ विषय में
अगर आपके पास श्रीमद् भागवत नहीं है, आपका पूरा जीवन निष्फल शून्य है। प्रश्न हरे कृष्ण महाराज जी, तो आपने जैसे बताया हमें कि भक्त भक्त लोग को सुबह को जल्दी उठना चाहिए, ब्रह्म मुहूर्त में उठना चाहिए, तो हम ट्राई करते हैं महाराज जी, लेकिन आधुनिक जीवन में बहुत कठिन है नहीं? सही है। क्योंकि वो काम करते लोग तो 9-10 बजे तक, फिर घर वापस आके थोड़ा प्रसाद लेते हैं और उसके बाद शायद टीवी भी देखते हैं, तो भक्ति नाशक है। तो एक उपाय है, आप नागरिक जीवन छोड़ दीजिए, हमारे फार्म कम्युनिटी आ जाए, प्रतिदिन आप उठेंगे, कोई समस्या नहीं होगा। क्या है वो स्वाभाविक है कि वो जिस जगह में है वो सब वैद्युतिक का प्रबंध नहीं है, तो सूर्यास्त के 2-3 घंटे, 1-2 ज़्यादा से ज़्यादा 3 घंटे के बाद लोग तो सोते जाते हैं, और अपने आप तो 3 बजे 3:30 बजे उसके बाद नहीं उठते हैं। एक्चुअली मेरा प्रश्न ये है महाराज जी कि हम 3-4 दिन 4-5 दिन 10 दिन तक मंगला करते हैं, लेकिन कुछ समय होता है उसमें बाद हमारी हवा, वो जवाब है फिर से स्टार्ट करना है, फिर से बंद होते, तो कंटिन्यू रखने के लिए हमें क्या रास्ता है? वो ही वो श्रेष्ठ उपाय है, नहीं तो कठिन है पूरी दृढ़ता से भक्ति करना नागरिक जीवन में। इसलिए श्रील प्रभुपाद वो फार्म कम्युनिटी स्थापन किया है, इसलिए क्योंकि बहुत है भक्त जो भक्ति करने चाहते हैं, लेकिन चूंकि परिस्थिति अनुकूल नहीं है, प्रयास करते हैं फिर भी पतित होते, फिर और भी प्रयास करते हैं, और ऐसे पूरा जीवन चलते रहते हैं। इसलिए श्रील प्रभुपाद ये फार्म कम्युनिटी बनाए है, खास गृहस्थ भक्तों का कल्याण के लिए। तो आप सोचिए, आप जवान है, नहीं आपका पूरा जीवन सामने है ना, तो आप कैसे जीवन बीतेंगे? हमें जीवन बीतना चाहिए जिससे सब कुछ अनुकूल होगा कृष्ण भक्ति के लिए, नहीं? और ये परिस्थिति अनुकूल नहीं है, यदि पूरी दृढ़ता है तो नागरिक जीवन में भी हम सब कुछ अच्छी तरह पालन कर सकते, कठिन है। और नागरिक जीवन में बहुत मायिक आकर्षण भी है, जो ऐसे कम्युनिटी में नहीं है। यही श्रेष्ठ उपाय है, और विकल्प उपाय है तो बार बार प्रयास करना। ऐसे वो फार्म कम्युनिटी रहना थोड़ा कठिन है, तो नागरिक जीवन में रहना इतना वो ज़्यादा तपस्या नहीं होता, लेकिन ज़्यादा भक्ति भी नहीं होती है,
तो कृष्ण भक्ति के लिए अनुकूल है। और जो तपस्या जो होते हैं तो क्या होते है, कुछ दिन के बाद तो अभ्यास होते, और क्या है वो हम देखते हैं कि जो भक्त जो वहाँ रहते हैं तो बहुत सुखी है कृष्ण भक्ति से, क्योंकि कृष्ण भक्ति करने से तो आत्म सुख होते हैं। आप क्या कहते हैं, आपका क्या नौकरी या खुद का व्यापार क्या, हाँ खुद का व्यापार है तो अच्छा लगता है क्या, व्यापार करना या मृदंग बजाना? ऑफ कोर्स मृदंग बजाना, कीर्तन करना, तो आपका जीवन आपका हाथ में है। सोचिए मैं बीज बपन करता हूँ तो आशा है आप ये नागरिक जीवन बीतने से तो इतना ज्यादा ऊब हो जाएगा कि हम आपको देखेंगे वहां पर। मेरा आशीर्वाद है कि आप सबों का संसारिक सुख कुछ भी नहीं होगा, यही मेरा आशीर्वाद है, जिससे आप ज्यादा प्रेरणा मिलेंगे कृष्ण भक्ति में। तो सब तैयार है वो आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए? तो चैतन्य चरितामृत में वो है नहीं कि एक ब्राह्मण चैतन्य महाप्रभु को श्राप दिया है। चैतन्य महाप्रभु जो जब युवक थे तो एक ब्राह्मण वो चैतन्य महाप्रभु को बताया कि तुम्हारा जीवन में कुछ भी सांसारिक सुख नहीं होगा, तो श्राप दे। और चैतन्य महाप्रभु बहुत प्रसन्नता से ग्रहण किया। तो चैतन्य महाप्रभु का जीवन में सांसारिक सुख नहीं है, आध्यात्मिक सुख है, लेकिन हमको सिखाने के लिए चैतन्य महाप्रभु प्रसन्नता से वो श्राप ग्रहण किया, क्योंकि यदि हमारे जीवन में सांसारिक सुख नहीं है तो वो तो बड़ी प्रेरणा होगी कृष्ण भक्ति के लिए। एक और प्रश्न, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 रामा हरे रामा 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 हरे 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 कृष्णा हरे कृष्णा। तो तमारा अन्य प्रश्न